गाइस वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम जा रहे हैं एक्सॉर के हेलमेट अनबॉक्सिंग करने के लिए। तो देखते हैं हेलमेट अनबॉक्सिंग। ये हमारी न्यू बाइक R15B4 देख सकते हैं आप। हमने लिया है कैमरा माउंट करने के लिए। फोन भी माउंट कर सकते हैं, तो देखते हैं अभी। यहाँ पे ऐसे रखते हैं।